मुरलीधर कुमार इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। ये होम थिएटर में देख ही सकते हैं। ये होम थिएटर में प्रॉब्लम है, एक चैनल में बज रहा है और एक चैनल में फर फर जैसी आवाज़ आती है, देख ही सकते हैं। तो देख इसको जो है कहाँ से फॉल्ट, ये फॉल्ट आता है आवाज़ वाला फॉल्ट। ये होम थिएटर 2.1 होम थिएटर है, देख ही सकते हैं 2.1 होम थिएटर है। तो इसमें जो है कहाँ से फॉल्ट आता है, फट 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 जैसी आवाज़ आती है। तो पहले हम इसमें दिखा रहे हैं, चलिए स्पीकर को कनेक्ट कर लेते हैं, उसके बाद आवाज़ को सुन लीजिएगा आप लोग किस तरह का इसमें साउंड आता है। ये देखिए सभी चीज़ ऑफ है, फिर भी इसमें साउंड आता है और एक चैनल पे और ठीक है। ये नीचे वाला में ये देखिए ये चैनल ठीक है, एक चैनल दिक्कत है, आवाज़ आ रहा है इसमें। तो ये फॉल्ट जो है कहाँ से आता है, वो ये फॉल्ट जो है बहुत कठिन है। ठीक है, हम चेक करते जाएंगे कहाँ से ये फॉल्ट आता है। इस तरह की बीमारी फट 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 जैसी आवाज़ आ रहा है, सनसनाहट जैसी आवाज़। तो इसमें जो है आईसी में, यहाँ पे किट में जो है सर्किट में सभी चीज़ को अच्छे तरह से चेक करना होता है। तो वीडियो जो है लंबा होगा, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो ये किट में देख ही सकते हैं, ये कंडेंसर है, कंडेंसर भी ठीक ठाक लग रहा है, कंडेंसर में कोई तरह का दिक्कत ही नहीं है, देख ही सकते हैं। सभी सामान तो इसमें जो है क्लियर लग रहा है, कोई तरह का दिक्कत ही नहीं लग रहा है। चलिए हम इसका वोल्टेज जो है पहले कंडेंसर का टेस्ट कर लेते हैं, कहाँ कहाँ से ये फॉल्ट आता है। मल्टीमीटर को ऑन कर लिए, ऑन करने के बाद हमको वोल्टेज जो है टेस्टिंग कर लेना है, कहाँ पे मेन कंडेंसर पे कितना वोल्टेज आ रहा है। मेन कंडेंसर जो है यहाँ पे लगा हुआ है, देखिए 16 पॉइंट आ रहा है वोल्टेज, 16 वोल्ट। ठीक है, ये वोल्टेज ठीक है, देख ही सकते हैं। यहाँ पे जो है, यहाँ जो है, यहाँ दूसरा कंडेंसर लगा हुआ है, यहाँ पे वोल्टेज जो है टेस्ट कर लेते हैं। यहाँ पे, यहाँ भी ठीक वोल्टेज है, कोई तरह का दिक्कत नहीं है। यहाँ पे भी सेम वोल्टेज है, 16 पॉइंट कुछ है, देखिए सकते हैं। और इसमें भी सेम वोल्टेज है, वोल्टेज में ड्रॉपिंग नहीं है, वोल्टेज ओके है। अब एसी लाइन को हम चेक कर लेते हैं एक बार। एसी जो है यहाँ पे आता है, देख सकते हैं 28 पॉइंट ठीक है। अब 12 जीरो पर चेक करते हैं, तो यहाँ पे जो है एसी वोल्टेज भी प्रॉपर आ रहा है, कोई तरह का इसमें दिक्कत भी नहीं है एसी वोल्टेज में। यहाँ पे देखिए एसी वोल्टेज चेक कर लेते हैं फिर से दोबारा। यहाँ पे 27 ठीक है, ये 12 और ये 12 यहाँ पे देख ही सकते हैं। और अब एक एक करके चेक कर लेते हैं, यहाँ पे और एक यहाँ पे माइनस है, ठीक है। 12 जीरो 12 जीरो, देखिए 13 वोल्ट ठीक है वोल्टेज। और दूसरा छोर पे भी वोल्टेज ठीक है, कोई तरह का दिक्कत नहीं है। इसका मतलब है कि यहाँ से भी फॉल्ट नहीं है, यहाँ से कोई तरह का ही दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे भी जो है प्रॉपर वोल्टेज आ रहा है, देखिए 16-17 वोल्टेज यहाँ पे भी आ रहा है, कोई तरह का यहाँ पे भी फॉल्ट नहीं है, कंडेंसर का भी फॉल्ट नहीं है। कोई तरह का दिक्कत ही नहीं है यहाँ पे। अब आईसी पे वोल्टेज जो है चेक कर लेते हैं। आईसी पे, एक नंबर आईसी पे चेक कर लेते हैं। 16 देखिए 16 पॉइंट वोल्टेज है, 16 ठीक है। अब 2 नंबर पे चेक कर लेते हैं, देखिए इसमें भी सेम वोल्टेज है, सभी आईसी पे जो है सेम वोल्टेज है, कोई तरह का दिक्कत भी नहीं है, आईसी पे वोल्टेज ड्रॉपिंग नहीं हो रहा है। तो ये फॉल्ट कहाँ से आता है, सभी पे जो है वोल्टेज भी सेम है, कोई तरह का दिक्कत नहीं है। तो ये फॉल्ट जो है आईसी से हो सकता है, हम आईसी चेंज करके देखना होगा कौन सा है। तो ये नीचे वाला चैनल है, ये देख ही सकते हैं नीचे वाला चैनल है। तो नीचे वाला में कौन सा, ये रेड है, एक चैनल ठीक है, ये रेड है। और रेड यहाँ पे 2 नंबर आईसी पे है, ये आईसी पे जो है प्रॉब्लम है और ये आईसी ठीक है। तो चलिए ये एक यहाँ पे भी लगा कर हम चेक कर लेते हैं।
पहले जो है हम 2 नंबर पे चेक कर लेते हैं। यहाँ पे देखिए सटाते हैं। 4 नंबर जो है आउटपुट निकलता है स्पीकर का, डायरेक्ट हम स्पीकर पे सटा रहे हैं। ये देखिए कटर का आवाज़ आ रहा है। अब 1 नंबर आईसी पे सटाते हैं, इसमें कोई तरह का दिक्कत नहीं है। अब इसका जो है मल्टीमीटर से आईसी को भी चलिए चेक करते हैं। तीन नंबर पिन पे ग्राउंड और 4 नंबर पिन पे जो है वोल्टेज चेक कर लेते हैं। देखिए 3 नंबर और 4 नंबर पे यहाँ देखिए 4 5 6 दिखा रहा है, और यहाँ पे 3 और 4 नंबर। यहाँ पे देखिए 1 2। अब इसमें पहले लाइन दे रहे हैं, अब चेक करते हैं लाइन देने के बाद। सत्रह, और यहाँ पे भी चेक करते हैं। यहाँ पे भी कुछ नहीं दिखाता। चलिए हम आईसी को चेंज कर लेते हैं पहले। तो यहाँ पे देखिए एक बार फिर से हम इसमें सटाते हैं, आवाज़ आने लगता है। इसमें कोई तरह का दिक्कत नहीं। पहले हम आईसी को चेंज करके देख लेते हैं, हमको तो कोई भी फॉल्ट नहीं मिला। तो देखिए किस तरह से जो है आईसी खोल लेते हैं। पहले यहाँ पे नट खोल निकाल लिए हैं, हटा लिए हैं एल्युमिनियम से, हीट सिंक से। तो इस तरह से पकड़ लेना, बस 2 मिनट में ये खुल जाएगा। ये देखिए आराम से जो है ऐसे अब खुल जाएगा, कोई तरह का दिक्कत ही नहीं होगा। ऐसे धीरे धीरे हमारा बाहर निकल आ रहा है। सोल्डिंग को हीट रखना होगा। देखिए आईसी जो है खुद निकल गया है, देख ही सकते हैं। ये आईसी जो है आराम से खुल गया, कोई तरह का दिक्कत भी नहीं हो। और ये रहा आईसी 2030 आईसी, न्यू आईसी। अब यही आईसी को हम इसमें लगा करके चेक कर लेते हैं क्या पोजीशन है। चलिए उसी तरह से लगाते हैं पहले आईसी को। आईसी में जो है पहले हीट सिंक पेस्ट लगा लिए हैं। हीट सिंक पेस्ट लगाने के बाद उसके बाद जो है हम इसमें लगाते हैं। पहले प्रिंट को जो है साफ़ कर लेना है अच्छे से। प्रिंट को साफ़ करने के बाद आईसी जो है आसानी से इसमें लग जाएगा। देख ही सकते हैं प्रॉपरली जो है आईसी बैठ जाएगा। देख ही सकते हैं आईसी जो है हमारा बैठ गया है, आईसी बैठ गया है। अब इसमें जो है पहले नट को हम लगा लेते हैं। नट को लगाने के बाद जो है हम आईसी में जो है सोल्डिंग कर लेंगे। पहले ये नट जो होता है हीट सिंक में जो नट लगता है वो नट को हम पहले लगाते हैं। तो देख ही सकते हैं नट को पहले हम टाइट कर लेते हैं अच्छे से। टाइट करने के बाद जो है अब हम इसमें जो है सोल्डिंग कर लेते हैं। अब इसमें जो है सोल्डिंग कर लेते हैं। सभी वायर में हम सोल्डिंग कर लेते हैं अच्छे से, कोई तरह का दिक्कत नहीं होना चाहिए। तो देख ही सकते हैं सोल्डिंग भी हो गया है। चलिए सोल्डिंग भी कर लिए हैं। सोल्डिंग करने के बाद अब इसको जो है ऑन करके दिखाएंगे क्या पोजीशन है। तो अब हम स्पीकर को पहले कनेक्ट कर लेते हैं यहाँ से। अब इसमें लाइन दे रहे हैं, देख लेते हैं क्या पोजीशन है। इसमें जो है लाइट दे रखे हैं। अब यहाँ से स्पीकर को भी कनेक्ट चलिए कर लेते हैं।
तो ये देखिए, अब इसमें जो है कोई तरह का साउंड भी नहीं है, प्रॉपरली जो है ये ठीक है, देख ही सकते हैं, कोई तरह का दिक्कत नहीं है। तो आईसी चेंज करने पे ये जो है ठीक हो गया है। तो इस तरह से इसको जो है रिपेयर कर सकते हैं। ये एफएम स्टार्ट कर लिए, अब कोई भी तरह का दिक्कत नहीं है, ठीक है, कोई तरह का दिक्कत नहीं है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद जय भारत।